क्या लगता है चल जाएगी दोस्तों गाड़ी? देखो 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 क्या बात है। नहीं जा रही है भाई, टायर घूम रहे हैं। कोई बात नहीं है दोस्तों, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि आपको इससे भी अच्छे अच्छे वीडियो मिलते रहे दोस्तों। और मैं ट्राई करता हूँ। अब देखो चलो यहाँ से देखते हैं, अब दूसरी जगह जाते हैं। देखो फुल स्पीड में लेके जाता हूँ। ओ देखो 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 टायर देखो, टायर देखो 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 दोस्तों, यार क्या ज़बरदस्त है यार ये टाटा सिग्ना। फटाफट, अरे वाह मेरी धन्नो। चलो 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 आगे लेके जाता हूँ। यहाँ पे चढ़ाते, ये वाली पहाड़ी दिख रही है, यहाँ पे चढ़ाते हैं। देखा चढ़ जाएगी दोस्तों, क्या लग रहा है आपको फुल स्पीड में? यहाँ पे चढ़ाते हैं। देखो पूरा थ्रॉटल दबा दिया मैंने, रेस पूरा लगा दिया। अरे भाई देखो टायर उठ गए यार दोस्तों। चढ़ जा चढ़ जा चढ़ जा चढ़ जा, नहीं चढ़ रही है दोस्तों यार। देखो स्लिप करके पीछे आ रही है